वेलकम बैक फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल में। तो रिसेंटली इंडियन गवर्नमेंट ने करतारपुर साहिब पिलग्रिम कॉरिडोर जो है सिख पिलग्रिम्स के लिए खोल दिया गया है। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये कॉरिडोर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये कॉरिडोर जो है कौन से प्रधानमंत्री ने इसे प्रपोज किया गया था, ये कॉरिडोर इंडिया के कौन से डिस्ट्रिक्ट से स्टार्ट होता है एंड ये एंड अप कहाँ होता है, इसके बीच में कौन सी रिवर आती है, कितना किलोमीटर का ये कॉरिडोर है, इसके डिटेल हम आज देखने वाले हैं। अगर आपने चैनल अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल, लाइक माय वीडियो, शेयर माय वीडियो। सो लेट अस स्टार्ट। तो हमारी फर्स्ट स्लाइड है, तो करतारपुर जो कॉरिडोर है इसका इनॉग्रेशन रिसेंटली हमारे इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने गुरु नानक देव जी के 550वीं बर्थ एनिवर्सरी पे किया है। मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। अब ये जो करतारपुर कॉरिडोर जो है इंडिया के कौन से डिस्ट्रिक्ट में आता है? अब ये जो करतारपुर कॉरिडोर है हमारे इंडिया के गुरुदासपुर डिस्ट्रिक्ट में आता है एंड ये एंड अप होता है पाकिस्तान के नौरवाल डिस्ट्रिक्ट में। अब ये जो करतारपुर कॉरिडोर है ये इसकी टोटल लेंथ है 4.7 किलोमीटर, जिसे कन्वर्शन करने के बाद हमें मिल जाता है 2.9 माइल्स। अब इसके बीच में एक रिवर भी आती है जिसका नाम है रावी रिवर। ओके, सो रावी नदी के ऊपर से ही ये कॉरिडोर होके गुजरता है। मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। सो हमारा नेक्स्ट स्लाइड है, अभी यहाँ पे एक मैप दिया है जहाँ पे मैं डिटेल में समझाऊंगा। तो ये है हमारा पाकिस्तान का रीजन एंड ये है हमारा इंडिया का रीजन। ओके, सो यहाँ बीच में से ये करतारपुर कॉरिडोर है। सो इसकी जो टोटल लेंथ है वो है 4 किलोमीटर एंड ये जो लेंथ है, ओके, सो इसकी लेंथ है 0.7 किलोमीटर। ओके, तो ये जो पूरा कॉरिडोर है इसे ही बोला जाता है करतारपुर कॉरिडोर। तो ये स्टार्ट होता है हमारे इंडिया के गुरदासपुर डिस्ट्रिक्ट से एंड एंड अप हो जाता है पाकिस्तान के नौरवाल डिस्ट्रिक्ट में। ओके, मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। अब ये जो करतारपुर कॉरिडोर है ये प्रपोज किसने किया था? सो 1999 में पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ एंड तब के इंडिया के प्राइम मिनिस्टर अटल बिहारी वाजपेयी ने इसे प्रपोज किया था। मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। अब अकॉर्डिंग टू द दिस कॉरिडोर इंडिया के जो भी 6 पिलग्रिम्स है करतारपुर साहिब गुरुद्वारा को भेंट दे सकते हैं, लेकिन ओके वो करतारपुर साहिब गुरुद्वारा के आगे नहीं जा सकते, वो वहां से रिटर्न रिटर्न आ सकते हैं। ओके, एंड ये जो करतारपुर साहिब कॉरिडोर है इंडियन पिलग्रिम्स को फ्री ऑफ वीजा है। ओके, तो फ्री आपके पास अगर वीजा भी नहीं होगा तो आप इस गुरुद्वारा को भेंट दे सकते हैं, लेकिन पाकिस्तानी जो सिटीजन्स है उन्हें अलाउ नहीं है कि ये कॉरिडोर से इंडिया में एंटर कर सके। ओके, सो पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने जो गुरुद्वारा को विजिट देने के लिए कुछ फीस चार्ज की है। तो ये फीस है हमारी $20, जिसे कन्वर्शन करने के बाद अप्रोक्सीमेट $1400 में ये कन्वर्ट हो जाता है। ओके, अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक माई वीडियो, सब्सक्राइब माई चैनल, शेयर माई वीडियो। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।